आज का ताजा समाचार। कस्टमर हुआ बेहोश, एसी में हो गई थी चूहे की मौत। चूहा करना चाहता था आराम, करंट लगने से हो गया उसका काम तमाम। तो इस एसी में F2 का एरर शो हो रहा है और ये एरर कॉइल टेम्परेचर सेंसर का है, जो कि इसका वायर चूहे ने कतर दिया था। इसके वजह से वो F2 का एरर शो हो रहा है। कॉइल टेम्परेचर सेंसर एरर आने पर पीसीबी में भी प्रॉब्लम हो सकता है। अगर गैस कम रहा तो भी ये एरर शो हो सकता है। बेहोश कोई नहीं हुआ था, पर स्मेल खतरनाक था भाई। अच्छे की हालत खराब हो जाती वहाँ। और सब लोग हो गए थे बदबू से परेशान। हमने जाकर कर दिया समस्या का समाधान।